आगे हम बात उत्तर प्रदेश की भी करने जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में बड़ा संघर्ष बना हुआ है इन दिनों। संघर्ष है कोडिन सिरप को लेकर। जी हां, यूपी में दो जुमले अखिलेश यादव बहुत चला रहे हैं, कोडिन माफिया और कालीन माफिया। आज तीन शब्द योगी ने भी जोड़ दिए, नमूना, फातिहा और सिपाही सपाई। विधानसभा की कार्रवाई में आज योगी फॉर्म में थे और अखिलेश आउट ऑफ फील्ड थे। मुद्दा बना कोडिन कफ सिरप। योगी ने नाम तो किसी का नहीं लिया, लेकिन पहले दो नमूनों की बात कर दी, एक दिल्ली वाला, एक लखनऊ वाला। फिर फोटो दिखाए जिनमें कोडीन के तस्कर समाजवादी पार्टी नेताओं के संग गलबहियां कर रहे थे। उसके बाद जो कहा तो और चिढ़ाने वाला था। उन्होंने कहा कि सपा वाले बुलडोजर की डिमांड कर रहे हैं, बुलडोजर चले तो चिल्लाना मत। बयान का मतलब साफ है, कोडिन सिरप मामले में समाजवादी पार्टी के कई नाम अभी और फंसने वाले हैं और इसकी आंच बहुत ऊपर तक जाने वाली है। 2027 के चुनाव में कोडिन का सिरप किस पर रिएक्शन करेगा, आज हम इसी पर बात करेंगे। खास मेहमान हमारे साथ हैं जो उत्तर प्रदेश का पक्ष रखेंगे। के शर्मा जी, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी, हमारे साथ बने हुए हैं, और सुनील सिंह यादव, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी, हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर विक्रम सिंह, पूर्व डीजीपी यूपी उत्तर प्रदेश, हमें ज्वाइन करेंगे कुछ ही देर में। आपका स्वागत है सुनील सिंह यादव जी। जवाब दीजिए, जो योगी जी ने पूछा वही सवाल मैं आपसे पूछ रही हूँ। कोडिन कफ सिरप वालों के ऊपर जब बुलडोजर चलेगा जी, तो फातिहा पढ़ने तो नहीं जाएंगे ना, या चिल्लाएंगे तो नहीं ना? नहीं, क्यों चिल्लाएंगे? अगर माफियाओं पर बुलडोजर चलेगा और जो लोगों को सरकार संरक्षण दे रही है, जिन लोगों का नाम माननीय मुख्यमंत्री जी आज सदन में लेने की हिम्मत नहीं कर पाए, अगर उन पर बुलडोजर चल रहा है, ईडी जांच कर रही है। ईडी आज अखबारों में भी है कि ईडी ने जो कनेक्शन पकड़े हैं उसमें कई बड़े माफिया हैं, कई नेता हैं। तो माफियाओं नेताओं के खिलाफ चलाइए ना बुलडोजर। कौन रोक रहा है योगी आदित्यनाथ जी को बुलडोजर चलाने से? क्योंकि बुलडोजर इसलिए नहीं चल रहा है कि सरकार ही संरक्षण दे रही है। और कमाल की बात यह है कि उसमें ज्यादातर जो माफिया हैं या जो दोषी लोग हैं, जो उसके षड्यंत्रकारी लोग हैं, वो उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी के स्वजाती लोग हैं। उनकी ताकत से उनकी ताकत बढ़ रही है, तो उनका तो सदन में नाम तक नहीं लिया। ईडी उधर कह रही है कि हमने देखा है कि कितनी फर्जी गाड़ियां गई हैं, कितना पैसा आया है, कहां से कहां गया है। देखिए उत्तर प्रदेश में क्या है प्राची जी, आप फोटो के आधार पर अगर मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं ये सपाई हैं, तब तो आधी से ज्यादा सरकार सपाई हो जाएगी। इनके आधे से ज्यादा मंत्री तो भाजपा ही नहीं है, कोई बसपा से गया है, कोई सपा से गया है। इनके एमएलए देख लीजिए, इनके एमएलसी देख लीजिए। तो फोटो ये नहीं होता है राजनीति में। आप ये कहिए कि जो जांच आप कर रहे हो उस जांच में क्या निकला है, उस जांच में आपके अपने लोग हैं या नहीं हैं। यादव से आप जोड़ रहे हैं कि वो सपाई है, हम कह रहे हैं चलिए आप मान रहे सपाई है तो गिराइए ना उसका घर। उस सिपाही को कह रहे हैं कि वो सपाई है, तो उसका महल क्यों खड़ा है, क्यों नहीं बुलडोजर गया? नहीं तो सुनील जी, आज तो विस्तार से मुख्यमंत्री बता रहे थे ना कि 77 अभियुक्तों को हम गिरफ्तार कर चुके हैं। देखिए मुख्यमंत्री आज क्या बता रहे थे, 77 अभियुक्तों को हम गिरफ्तार कर चुके हैं, किसी को बख्शा नहीं जाएगा। फिर नाम ले लेकर बता रहे थे कि सपा में क्या पद था या क्या काम वो व्यक्ति किया करता था, या सिपाही का आपसे क्या कनेक्शन था। अब इसे डिनाई तो नहीं करेंगे आप, या झूठ बोल रहे थे मुख्यमंत्री? हम तो देखिए मुख्यमंत्री जी केवल झूठ ही बोलते हैं। हमको तो इस बात का आश्चर्य है, जब हम लोग मुख्यमंत्री जी को एक संत के रूप में देखते हैं, तो गांव में कहा गया है कि संत के इर्द गिर्द अच्छे लोग होते हैं, वो संत जैसे ही हो जाते हैं। लेकिन योगी आदित्यनाथ जी एक ऐसे संत हैं, ये उनके लिए आत्मचिंतन का विषय है कि उनके इर्द गिर्द सब माफिया कैसे हैं। ये तो कमाल की बात। जवाब दीजिए के शर्मा जी। एक संत के इर्द गिर्द सारे माफिया तो कुछ नहीं कह सकते सुनील सिंह यादव जी। उन्होंने कह दिया, चला दीजिए ना, अगर वो सपाई है तो जाइए ना उसके घर पर, चला दीजिए बुलडोजर। यादव को अगर आप समाजवादी पार्टी से जोड़ रहे हैं तो चला दीजिए बुलडोजर। कहां रोक रहे हैं आप? ये तो मांग कर रहे हैं उल्टा। ये बदलाव उत्तर प्रदेश की राजनीति में देख रही हूं मैं। जो बुलडोजर के खिलाफ थे उनको बुलडोजर चाहिए। नहीं, सुनील साजन जो हैं अभी ये कह रहे थे कि मुख्यमंत्री तो केवल झूठ बोलते हैं। हरिश्चंद्र तो यही है, अखिलेश का खानदान ही हरिश्चंद्र है इस देश में।
और ये सपाई हरिश्चंद है, ये कभी झूठ थोड़ी ना बोलते, ये तो सत्य का वो लेकर आए हैं कसम खा के। ये जवाब नहीं देंगे। अभी मैं आपको सच्चाई बताता हूं, 2016 में उत्तर प्रदेश में सपा की सरकार थी, अखिलेश यादव मुख्यमंत्री थे, और 2016 में इसका जो होलसेलर है इस कफ सिरप का, इसको लाइसेंस दिया अखिलेश की सरकार ने, और इसके बाद ये पूरा मामला बढ़ा है। तो पहली 60 गांठ तो यहीं से, और लोहिया वाहिनी के एक पदाधिकारी के खाते से लेन देन इसका है, ये तथ्य भी सामने है। आज मुख्यमंत्री जी ने कुछ नाम भी लिए हैं, लेकिन अब सुनील साजन तो भाई हरिश्चंद हैं, ये तो कुछ झूठ बोलेंगे नहीं, तो इस बात के लिए कैसे क्या कहेंगे, क्योंकि इस बात को ये तार आप इनके सपाइयों से जुड़े हुए हैं। और इसीलिए मुख्यमंत्री जी ने कहा कि कल जब कार्रवाई, अभी तो जांच चल रही है और फिर कार्रवाई चालू होगी, जब कार्रवाई चालू होगी तो फिर ये चिल्लाने मत लगिएगा, इसीलिए कहा है। क्योंकि सबसे ज्यादा जब अतीक अहमद पे के यहां बुलडोजर चला तो सबसे ज्यादा चिल्लाए ये समाजवादी, जब मुख्तार अंसारी के यहां चला बुलडोजर तो सबसे ज्यादा दर्द हुआ अखिलेश यादव को। अखिलेश यादव घर पहुंच गए मुख्तार अंसारी के, और कहने लगे कि ये तो बहुत राष्ट्रवादी व्यक्ति था जिसपे 75 जो है दुर्जन केस लगे हुए। के शर्मा जी, अगर तो ये तो इनका नजरिया है समाजवादी, तार उनसे जुड़े हुए हैं, अगर तो मैं इसलिए कह रहा हूं, आरोपी है उनकी साठगांठ है समाजवादी पार्टी से, अब कितने सालों से हैं आप सत्ता में उत्तर प्रदेश में, ये भी बता दीजिए। अगर इतने सालों में आप पता नहीं लगा पा रहे इनके एक कनेक्शन को, और अभी भी माफिया हैं इनके, आपकी सरकार को परेशान कर रहे हैं, ऐसा ऐसा काम कर रहे हैं, और आप उनको पकड़ नहीं पा रहे हैं, तो फेलियर किसका हुआ? नहीं, कितने माफियाओं को हमने वहां पर मार गिराया है। आपने चित्रा जी कभी इसका डाटा देखा है इन 5-7 सालों में? नाम करेक्ट कर लीजिए सर। इसलिए मैं कह रहा हूं अपराध की जैसी चीजों पे वहां पर इतनी बड़ी गिरावट आई है। हाँ ठीक है, माफियाओं की बात करते करते बस मेरा नाम करेक्ट कर लीजिए। प्राची जी सॉरी बोले नहीं, मैं प्राची जी क्षमा चाहता हूँ। हाँ बोले। मैं प्राची जी यही कहना चाहता हूँ, इस 5-7 सालों में समाजवाद से जुड़े, समाजवादियों से जुड़े हुए तमाम माफियाओं के को केवल उनको बुलडोजर से उनके घर नहीं गिराए गए, कानूनी रूप से गिराए गए, तो और उन पे कार्रवाई भी हुई है, और ऑपरेशन लंगड़ा भी चला है, और बहुत सारी चीजें चली। शर्मा जी आप समझिए, और हम चुन के इन समाजवादियों के गुंडों को गिरफ्तार किए, और अभी तक आपको ये पता नहीं चल पाया कि उनकी प्रॉपर्टी अवैध कितनी है, वरना हमने तो सुबह गिरफ्तारी, शाम में बुलडोजर जाते हुए देखा है उत्तर प्रदेश में। ना प्राची जी मैं एक बात बता दूं आपको, उत्तर प्रदेश की सरकार जो भी कार्रवाई करती है कानूनी रूप से करती है, ठीक है, कानूनी ढंग से करती है, ठीक, इसीलिए उनपे जो है कोई प्रश्न नहीं उठते। ठीक है, मेरे साथ देखिए विक्रम सिंह जी जुड़ गए, जो भी कार्रवाई मुझे बताएंगे भाई उत्तर प्रदेश में काम कैसे होता है, ये माफिया कैसे खत्म हो रहे हैं। बस एक छोटा रिएक्शन मैं सुनील सिंह यादव जी का ले लेती हूँ, वो काउंटर करना चाह रहे हैं। एक छोटा सा रिएक्शन सुनील जी। भाई होगा, इंतजार करिए, थोड़ा पेशेंस रखिए, जैसे मुख्तार अतीक को खत्म किया है इनको भी खत्म करेंगे। देखिए, सवाल इस बात का नहीं है। मैं आपके कार्यक्रम में एक आंकड़े रख दूं, उत्तर प्रदेश में बुलडोजर किनके घर चलता है। अब तक जब से माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी बुलडोजर चला रहे हैं, 24 जगह बुलडोजर चला, जहां 22 जगह पीडीए परिवार के लोग थे, या तो पिछड़ा था या दलित था या मुसलमान था। पहली बार जब इनके अपने लोग फंसे हैं, अपने रिश्तेदार फंसे हैं, अपने स्वजाति फंसे हैं, विक्रम सिंह जी जुड़े हैं, ये जानते हैं कि सच्चाई क्या है, कि उत्तर प्रदेश में कौन कौन माफिया इनमें इन्वॉल्व है। अगर रजिस्ट्रेशन 2016 का है तो अब तक आप क्या कर रहे थे? और आलोक जी, मैं फिर आपसे एक बात कह रहा हूं, आप नैतिकता की बात करते हैं, आप मुकदमे की बात करते हैं, तो उत्तर प्रदेश में विक्रम सिंह जी से पूछिए कि उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी पर कितने आपराधिक मुकदमे थे, उप मुख्यमंत्री पर कितने आपराधिक मुकदमे थे। ठीक है, आप बताएंगे? चलिए, खुद के मुकदमे वापस,
मैं जवाब देती हूँ ना स्वजाति डॉक्टर लोगों को विक्रम आप सिंह जी। संरक्षण दे रहे हैं खुलेआम। विक्रम सिंह कई जी, हजार करोड़ का आज आप देखिए दोनों ही पक्ष, घपला कर लें। आज दोनों ही पक्ष बुलडोजर के पक्ष में बात कर रहे हैं। आज एक बदलाव है जो मैं देख रही हूँ। अखिलेश यादव जी या उनकी पार्टी, जिनको बुलडोजर एक आंख नहीं सुहाता था, जिनको बुलडोजर चाहिए, और मुख्यमंत्री भी कह रहे हैं कि बुलडोजर जाएगा लेकिन तब चिल्लाना नहीं है। बताइए ये कितना बड़ा माफिया है उत्तर प्रदेश में, और क्या कार्रवाई अभी तक हो रही है वो सही हो रही है? फिर आऊंगी के जी। विक्रम जी। प्राची जी, सभी विद्वान पैनलिस्ट को मेरा नमस्कार। मैं केवल ये निवेदन करना चाहता हूं कि जो सत्ता में है, जिसके हाथ में शासन प्रशासन है, वो कभी भी अपने को असहाय नहीं कह सकता है, यह बता सकता है। और अगर असहाय कह रहा है तो एक बहुत गंभीर त्रुटि है, फॉल्ट लाइन है गवर्नेंस में। माफिया का मतलब ही यही है कि उसने जो निर्णायक चीजें होती हैं उसमें उसका हस्तक्षेप हो चुका है। इसीलिए माना कि 2016 के अंदर लाइसेंस मिला था, लेकिन हमको अगर 1 महीने 30 दिन भी अगर मौका मिल गया तो हम उनको मिट्टी में मिला सकते थे। हमने आज तक मिट्टी में क्यों नहीं मिलाया? पहले सवाल का जवाब दे, और जो उसमें बैठे रहे। और एक एसटीएफ का सिपाही है आलोक सिंह, उसकी 7 करोड़ की जो कोठी वहां बनी है वीआईपी एरिया में, जहां सुनील साजन साहब भी नहीं बन सकते, शर्मा जी भी बन सकते, मैं भी नहीं बन सकता हूं। एक एसटीएफ का सिपाही जो उसमें संलिप्त है, ये किसने ये बनने दिया? क्या हम लोग बिल्कुल उदासीन हो गए कि कांस्टेबल मनमाने तरीके से रिश्वत ले, इस तरीके के हथकंडे अपनाए और इस तरीके के माफियाओं के अंदर ऑक्सीजन भेजे? आपने 69-79 मुकदमे लिखे, 225 के खिलाफ जो आरोपी हैं। आपने ये संतोष का विषय है कि 78 गिरफ्तार कर लिए। मैं तब संतुष्ट होता जब इनके ऊपर बुलडोजर चल चुका होता। और सुनील साजन जी की बातों का काट यही होगा, प्रत्यक्षम किम, बिना किसी भेदभाव के हम वो सब कर दें, प्रजा के हम निर्भीक हैं, निष्पक्ष हैं और जात पात से ऊपर उठें। क्योंकि कानून पीडीए, एलडीए और एमडीए नहीं देखता है। कानून देखता है अगर दोषी है तो आप कहीं भी हो, भले ही आपका रास्ता राजनीति में हो, दारू शफा में हो, मिट्टी में मिल जाएंगे। और अगर हमने उसमें भेदभाव करने लगे जात के ऊपर, गाड़ी के झंडे के रंग के ऊपर, तो समझ लीजिए कि हमको अपना काम और अपने कर्तव्य से हम च्युत हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि इस भयावह स्थिति का निराकरण शर्मा जी आरोप क्यों लग रहे हैं आपकी पार्टी पर? अगर आपकी पार्टी या आपकी सरकार उत्तर प्रदेश में इतना अच्छा काम करती है तो ये आरोप क्यों लग रहे हैं कि जाति पाति देखकर बुलडोजर जाता है क्या? नहीं, मैं आदरणीय विक्रम जी को एक बात कहना चाहता हूं। ये सरकार कोई विवश सरकार नहीं है और कार्रवाई के लिए कोई व्यवस्था नहीं है। विक्रम जी, पता नहीं आपने कहां से इस बात को महसूस किया कि ये सरकार विवश है। मैं स्पष्ट तौर से कहना चाहता हूं, कानूनी कार्रवाई चल रही है, 77-78 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और सब पर कार्रवाई सुनिश्चित होगी। और जहां तक ये जात पात को लेकर है तो ये जहर समाजवादी पार्टी को ही जो है मुबारक हो। ये पूरे प्रदेश में जात पात के आधार पर ही बात करते हैं और इसी जात पात ने इनको बिहार में समाप्त किया है और यही जात पात उत्तर प्रदेश में भी ये समाप्त हो जाएंगे। कानून कोई जाति नहीं देखती प्राची जी, बिल्कुल ठीक। कानून में अपराधी अपराधी होता है। तो फिर वो किस जात का है, किस धर्म का है, इससे कोई लेना देना नहीं है। शुभम जायसवाल का नाम क्यों नहीं लेते हैं आपके नेता? क्यों नहीं? सारे ही गिरफ्तार हो रहे हैं। अमित यादव याद आ जाता है, सिपाही याद आ जाता है, लेकिन जो मुख्य आरोपी है, जो फरार है, जिस तक अभी पुलिस नहीं पहुंच पाई है, उसका नाम क्यों नहीं लेते हैं आप? ऐसा है प्राची जी कि सारी चीजों की जांच कंप्लीट करके ही बात होगी ना। ऐसा तो नहीं होगा कि रातों रात किसी का नाम आप ले लेंगे। मैं पुनः कह रहा हूं कि ये सुनील साजन जी को ही मुबारक। ये जाति पाति और ये जाति पाति के आधार पर ये सोचते रहे हम तो बुलडोजर सोच के चला देंगे, हम तो बुलडोजर हर अपराधी के घर चलाएंगे। बात नहीं है, रातों रात की बात नहीं है। शुभम जायसवाल फरार है, उसकी तलाश इसीलिए कर रही कह रहा है हूं कि उस पर भी कार्रवाई, उस पे वो कोई बचने वाला नहीं है। इनके पीडीए चिल्लाने से वो बचने वाला नहीं है और इनका पीडीए से हमारा कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, क्योंकि हम तो जाति और ये सब मानते ही नहीं। हम तो मानते हैं अपराधी अपराधी होता है। सुनील साजन जी ये केवल ये नारे लगाएं और कम से कम आप ज्ञान देते समय सुनील साजन जी एक बात का जरूर ध्यान रखा करें, आप वही पार्टी है, वही राजनीतिक दल है जो आतंक अपने सरकारों में आतंकियों को आपने छोड़ा था। ये बता रहे हैं कैसे आपसे जुड़े हुए हैं सारे के सारे। आप आतंकियों को आपने अपने सरकार के समय छोड़ा था, याद है आपको? फटकार के बाद उन आतंकियों को वापस जेल में डालना पड़ा।
के जी रुक अब जाइए, ये आप शर्मा जी, रुक जाएं, आतंकियों रुक जाएं, को भी शर्मा सजा जी। माफ मैंने आप आपके करते रहे। कार्यक्रम में बीजेपी के सम्मानित प्रवक्ता से पूछा कि उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी पर कितने मुकदमे थे, बाकी नेताओं पे कितने। चलिए वो छोड़िए आप, हम तो ये कह रहे हैं कि क्या आपको उत्तर प्रदेश में पीडीए की बात हमको क्यों कहनी पड़ी? कि हमने कहा ना, हमारे नेता ने भी कहा, आदरणीय अखिलेश यादव जी ने लिस्ट जारी की कि 24 जगह बुलडोजर चला। आप पिछड़े दलित और मुसलमानों पर बुलडोजर चला देते हैं, और कैसे कैसे लोगों पर बुलडोजर चलाते हैं। कानपुर देहात में जो महिला के एक झोपड़ी पे बुलडोजर चला, सुनील साजन आग लग गई, उसमें मौत हो गई, पूरे देश ने देखा, आपके चैनल ने चलाया। अब यहां क्योंकि मैं जो बातें, अब सुन लीजिए, मैं बीच में नहीं बोल रहा था, लखनऊ की राजनीतिक गलियों में जो बातें चल रही, लेकिन आप विक्रम सिंह जी गलत तथ्य रख रहे हैं, इसलिए मैं बेहतर बोल जानते होंगे, आप उनके गलत सूत्र तथ्य रखना ज्यादा बंद कर बेहतर दीजिए। हैं कोई कि ये पीडीए जो सोच के माफिया मारने लोग की हैं, वहां ये पर कहीं जो न जाति कहीं के बीजेपी कम्युनिटी को जो चंदा अपराधी देते है, हैं, माफिया है, उसका कहीं न कार्रवाई कहीं होगी। बीजेपी को चंदा देते हैं। ठीक। अगर आप जहरीली दवाओं आपके कोई से सोर्सेस चंदा नहीं लेकर के है। अपनी इन पार्टी आरोपों का चलाएंगे कोई तथ्य नहीं है। तो आप बुलडोजर चला पाएंगे? एक सेकंड, नहीं चला सुनील सिंह पाएंगे आप यादव जी, बुलडोजर। सुनील सिंह यादव जी, आप एक जाति बात के मुझे आधार पर समझ काम में कर नहीं आ रहे रही हैं। है, जो बात आप मुझे अपने समझाइए स्तर की कि बात कर बीजेपी रहे हैं। को चंदा देने वाले लोगों को लाइसेंस आप देते हैं क्या उत्तर प्रदेश में? कि 2016 में लाइसेंस किसने दिया था? नहीं, सवाल देखिए, हम ये कह रहे हैं कि चलिए लाइसेंस 2016 में मिला, लेकिन अपराध कब हुआ? क्या वो लोग दोषी अधिकारी हो जाएंगे जिन्होंने लाइसेंस दिया, या वो अधिकारी दोषी होंगे जिन्होंने इसमें मदद की है? मदद कौन कर रहा? हजारों करोड़ का मामला है ये, कई हजार करोड़ का। अच्छा, आप ये तो कह इसमें रहे हैं कि मददगार कौन है? 2016 तक, सरकार उत्तर प्रदेश में किसकी है? 2016 अगर तक आरोपी जब तक उसे भाग गया लाइसेंस है, मिला, देश तब छोड़ तक गया वो है, बीजेपी को तो चंदा देश में नहीं देता किसकी था। सरकार है? लेकिन 2016 के बाद जब आपकी सरकार चली गई उत्तर प्रदेश में, तो बीजेपी को चंदा देने लगा। ये कह रहे हैं आप सुनील जी? देखिए, मैं ये कह रहा हूं, ये जांच का विषय है, लेकिन जो बातें चल रही, मैं कह रहा हूं कि ये हजारों करोड़ का मामला है, और इसमें भारतीय जनता पार्टी को चंदा सरकार को दिया गया, इसलिए कार्रवाई नहीं हो रही माफियाओं जांच पे। होने दीजिए और ना, माफियाओं का सुनील अगर जी। उत्तर प्रदेश भाई, में जांच नाम होने पूछना दीजिए ना, है 77 तो अभियुक्तों को विक्रम सिंह गिरफ्तार जी है ना। किया अरे है। कब तक जांच या करेंगे तो आप? आप वो पूरी ट्रेल लाकर कब तक दिखा दीजिए, जांच आपके पास करेंगे? पूरी जानकारी अरे है कि कब तक बीजेपी को जांच चंदा करेंगे? मिल रहा था। देखिए, 2016 के बाद 2016 तक वो बहुत अच्छा था, और जैसे ही आपकी प्राची जी, सरकार गई, प्राची जी। उसने सोचा कि मैं अब अपराध करूं या मैं नकली दवाएं बनाऊं। चलिए, आपकी प्राची बात जी। मैंने मान ली। मारिए ना इनके मुंह पर लाकर, और एक्सपोज अच्छा, करिए प्राची के शर्मा जी को। प्राची जी, मैं प्राची जी, जी, जी। प्राची जी, जी, जी। मैं केवल एक बात कह रहा हूं, आपसे अगर मैं ये कहूं कि कोई सरकार जांच कर रही, तो कितने दिन में जांच करेगी? आप इनसे पूछिए कि पहली एफआईआर जो लखनऊ में हुई है, ठीक है, वो कब हुई? दूसरी एफआईआर जो गाजियाबाद और उधर हुई, वो कब हुई? जब माननीय अखिलेश यादव जी ने, समाजवादी पार्टी ने मुद्दा बनाया, तब आप सदन में बोल रहे हैं, तब आप कार्रवाई की बात कर रहे हैं, तब आप नाम खोज रहे हैं, तब आप जाति खोज रहे हैं, अपराधी तब भी नहीं खोज रहे हैं। कम से कम अखिलेश यादव जी की सुन भी रहे हैं, सदन में मुद्दा भी उठ रहा है और कार्रवाई भी हो रही है। यहाँ तो आपको तारीफ कर देनी चाहिए इनकी। खैर, चलिए, इतना ही वक्त था मेरे पास। बहुत शुक्रिया आप कार्रवाई तो सभी हो का ना। हमारे साथ आज की कहाँ चर्चा में कार्रवाई? जुड़ने के लिए। मुकाबला में आज के लिए बस इतना ही।